एक्सा यार, मेरे घर वाले पता नहीं उनको क्या हो गया है, जब से पीछे पड़े हैं 2-4 दिन से। बाल कटवा ले, दाढ़ी कटवा ले, बड़ी बड़ी कर रखी है। अब तुम बताओ, इतना स्मार्ट लगता हूँ यार, तुम बताओ कैसा लगता हूँ मैं? स्मार्ट का तो नहीं पता, लेकिन जबरेला कुत्ता जरूर लगता है तू। यार तुम क्या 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 मतलब झबरेला कुत्ता लगता हूँ मैं? कहाँ से कुत्ता लगता हूँ मैं यार, वो भी झबरेला? इतना स्मार्ट तो लगता हूँ यार। मजाक बना रखा तुमने, मतलब क्या यार? मैं तो बस सच बता रही थी। ऐसे कुत्ता उत्ता मत बोला करो सबके सामने यार, मैं कहीं पे हो रखा हूँ।